On this night, I did not do any of these things. They did not happen to occur to me. But tonight, I am not going to do any of such silly things as I have been thinking for past few minutes. राइटर कह रहा है कि मैं ऐसा कुछ करने जा नहीं रहा हूँ, ना तो पैर फैला के कुशंस पर लेटने जा रहा हूँ, ना मैं खिड़कियों को खोलने और बंद करने जा रहा हूँ, ना ही मैं फ्लोर पर मार्बल खेलने या गोल्फ खेलने जा रहा हूँ। What I did was much more ordinary. मैं जो करने जा रहा हूँ या जो मैंने अभी तक किया है वो ऑर्डनरी ही है। When the last of my fellow passengers had gone, I put down my paper, stretched my arms and my legs, stood up and looked out of the window on the calm summer night through which I was journeying. जब लास्ट पैसेंजर उस कंपार्टमेंट का चला गया, राइटर पेपर रख दिया, स्ट्रेच हिज आर्म्स एंड लेग्स, हाथ पैर फैलाए, स्टूड अप खड़ा हो गया, खिड़की के बाहर देखा, गर्मी की रातें हैं, शांत उस रास्तों को देखा जिससे ट्रेन गुजर रही, जिससे राइटर यात्रा कर रहा है। नोटिंग द पेल रेमिनिसेंस ऑफ डे दैट स्टिल लिंचर्ड इन द नॉर्दर्न स्काई, और दिन भर की जो स्मृतियां हैं, जो वॉट एवर इट हैज हैपेंड यू नो ड्यूरिंग द डे, ही वॉज थिंकिंग अबाउट ऑल दीज मोमेंट्स, मेमोरीज ऑफ द डे। क्रॉस द कैरेज एंड लुक्ड आउट ऑफ द अदर विंडो, then the writer crossed the carriage and went to the another window, lit a cigarette jalai, sat down, baith gaya and began to read again, aur newspaper ko dobara padhna start kar diya. It was then that I became aware of my fellow traveler. Now the important moment of the lesson, now the entry, ek entry ho rahi hai badi important, and this entry is about his fellow traveler, that strange fellow traveler. वो आया और सीधे राइटर के नाक पर बैठ गया। He was one of those wingy, nippy, entrepreneur insect that we call vaguely mosquitoes. कौन था ये? एक छोटा सा इंसेक्ट, कीड़ा, डंक वाला, पंख वाला, जिसे हम लोग मच्छर कहते हैं। I flicked him off my nose and he made a tour of the compartment. Writer ने उसे उड़ा दिया वहाँ से, अपनी नाक से। उसने कंपार्टमेंट का एक टूर किया, investigated its three dimensions, तीन अलग अलग तरह से उसने इन्वेस्टिगेशन किया, visited each window, went to each window, fluttered around the light, went to the light and fluttering for some time, decided that there was nothing so interesting as that large animal in the corner. Who was the author? Finally, the mosquito decided that there was nothing so interested. Kuch bhi majedar laga nahi usse. He came to the writer back and had a look at my neck. Aaya aur writer ki gardan par baith gaya. I flicked him off again. Writer flew it again. Phir uda diya usse. He skipped away, took another jaunt round the compartment, returned and seated himself impudently on the back of my hand. The mosquito flew again, took another round of the compartment and came back and sat on the back of writer's hand. हाथ के पीछे बैठ गया। It is enough, I said, magnanimity has its limits. Now this all made the writer very angry. He exclaimed in anger, magnanimity has its limits. बर्दाश्त की भी एक हद है, उदारता की भी एक सीमा है। Twice you have been warned twice that I am someone in particular, that I am someone special, and my august person resent the tickling impertinence of strangers. I am not like others. I am someone special. You have to respect for that speciality. I assume the black cap, and for your crimes, I am going to be a judge. I condemn you to die. I sentence you to die.
तुम्हें सजाए मौत दी जाती है तुम्हारे जुर्म के लिए। जस्टिस डिमांड्स इट एंड द कोर्ट अवार्ड्स इट। जस्टिस की डिमांड है एंड द कोर्ट हैज डिसाइडेड टू अवार्ड इट, टू गिव इट। द काउंट्स अगेंस्ट यू आर मैनी, देर आर सो मैनी चार्जेज अगेंस्ट यू, तुम्हारे खिलाफ बहुत ही संगीन इल्जाम हैं। यू आर ए वैगरेंट, आवारा हो बिल्कुल, पब्लिक न्यूसेंस, सबको दुख देते फिर रहे हो। यू आर ट्रेवलिंग विदाउट ए टिकट, इवन टिकट तक नहीं लिया तुमने। यू हैव नो मीट कूपन, मीट खाने का तुम्हें कोई लाइसेंस मिला, कूपन मिला हुआ है? जैसे बड़े बड़े होटल्स में, पार्टीज में जब हम इन्विटेशंस देते हैं तो वहाँ पर कूपन्स यू नो सप्लाई करते हैं कि जाकर साहब वहाँ से ड्रिंक लीजिए, वहाँ से आप ब्रेकफास्ट लीजिए, वहाँ से कॉफ़ी लीजिए, तो तुम्हारे पास ऐसा कोई कूपन भी नहीं है। फॉर दीज एंड मैनी अदर मिसडिमीनर्स यू आर अबाउट टू डाई, फॉर ऑल दीज थिंग्स, ऑल दीज नॉनसेंस यू आर गोइंग टू बी डेड। इन सब के लिए तुम्हें सजाए मौत मिली है और तुम मरने जा रहे हो। आई स्ट्रक अ स्विफ्ट लेथल ब्लो विद माई राइट हैंड, द राइटर अटैक्ड ऑन द मॉस्किटो लेथली विद हिज राइट हैंड, ही डॉज द अटैक विद एन इंसोलेंट ईज दैट ह्यूमिलेटेड मी। बट द मॉस्किटो ही बात थी, वेरी कनिंग, स्मार्ट, बच गया तुरंत ही। This humiliated the writer. इसने उसे और गुस्सा दिलाया। My personal vanity was aroused. उसका जो एक enmity थी, जो शत्रुता थी writer का, गुस्सा जो था और बढ़ा। I lunged at him with my hand. मैंने हाथ से अटैक किया उस पर। With my paper, paper से I jumped on the seat. सीट पर कूद गया। And pursued him round the lamp. उसका पीछा किया lamp तक। I adopted tactics of फैलाइन करेंगे, चालाक बिल्ली की तरह मैंने तरह तरह की टैक्टिक्स अपनाई, ट्रिक्स अपनाई टू पनिश द मॉस्किटो टू डेथ। वेटिंग टिल ही हैड अलाइटेड, रुक के इंतजार किया कि वो यहां उतरेगा। अप्रोचिंग विद अ हॉरिबल स्टील्थनेस, बड़ी खतरनाक तरीके से, बड़े भयानक तरीके से, चालाकी से, चुपके से, स्ट्राइकिंग विद अ सडन एंड टेरेबल स्विफ्टनेस, तो बहुत ही तेजी के साथ, भयानक तेजी के साथ राइटर ने अपने सारे प्रयास किए उस मॉस्किटो को, उसकी उस शैतानी के लिए जिसने बार बार राइटर को डिस्टर्ब किया, उसके रेपुटेशन को क्षति पहुंचाई। ऐसा राइटर को लग रहा है कि वो स्पेशल है और उसे कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकता, बट एक छोटे से मच्छर ने उसके उसकी सीमा में प्रवेश किया और राइटर को पसंद नहीं। It was all in vain. He played with me. Now the lesson has changed somewhat. Even the mentality of the writer. When the writer has tried his everything to kill that mosquito, to punish that mosquito, and he was unable to do this all, whatever he was thinking, then he came to realize that it was all in vain. Sab bekar tha. He played with me openly. The mosquito was playing an open game. Like a skillful matador finishing round an infuriated bull. Jaise hum wo dekhte hain ki khel mein jahan par ek bail ko chidhate hain log, use irritate karte hain, और वो गुस्से में हो में सामने वाले को मारता है, उठा उठा के फेंकता है। इट वॉज ऑब्वियस दैट ही वॉज इंजॉइंग हिमसेल्फ। नाउ द राइटर बिगिन टू थिंक दैट द मॉस्किटो हिमसेल्फ वॉज इंजॉइंग दिस ऑल। राइटर को ऐसा लगा कि मच्छर खुद कहीं ना कहीं इस खेल का आनंद ले रहा है। दैट ही वॉज फॉर दिस दैट ही हैड डिस्टर्ब्ड माई रिपोज, and indirectly the mosquito has disturbed all the reputation of the writer. Now what type of reputation it was? I personally feel, or the writer maybe wants to show it, that this was a fake reputation of being a man.
because you have no authority to kill any creature. He wanted a little sport, and what sport like being chased by this huge lumbering windmill of a creature? It seemed to the writer that the mosquito himself was wanting some type of sport, and the author himself helped the mosquito to be his sport or the part of his sport. उस खेल का जो वो मॉस्किटो खेलना चाह रहा था या जो राइटर ने शुरू कर दिया, अब मॉस्किटो उस खेल को ड्राइव कर रहा था, ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ है, लीड कर रहा है। और अब राइटर को ऐसा लगा कि जो कुछ भी उसने किया इससे कोई फायदा हुआ नहीं। इसमें एक फिलॉसफी हम ये है कह सकते हैं कि जब हम अपने से बहुत छोटे के साथ अपनी ताकत दिखा रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं हम उसे एक अपॉर्चुनिटी दे रहे होते हैं दैट ही कैन बी इक्वल टू अस, कि हम उसे अपने बराबर ले आते हैं। कहते नहीं वो कि जब आप छोटे को हरा देते हो तो वो बहुत बड़ी बात नहीं, लेकिन छोटे ने अगर आपको हरा दिया इट्स अ बिग न्यूज, बिग अपसेट। यहां पर ऐसा ही कुछ हुआ। लंबरिंग विंडमिल ऑफ अ क्रीचर हु टेस्टेड सो गुड एंड सीम्ड सो हेल्पलेस एंड सो स्टूपिड। इन ऑल दिस कॉन्टेक्स्ट द राइटर्स शोड हिज स्टूपिडिटी। I begin to enter into the spirit of the fellow. Now, he literally begin to be a real fellow. Now the writer begin to enter into the spirit of the fellow. अब सही मायनों में राइटर एक सच्चा सहयात्री बनने लगा या बना। ही वॉज नो लॉन्गर अ मेयर इंसेक्ट, नाउ दैट मॉस्किटो वॉज नॉट जस्ट अ क्रीचर फॉर द ऑथर। द मॉस्किटो ड्यूरिंग दिस ऑल इंसिडेंट हैज अर्न सम रेपुटेशन, सम रिस्पेक्ट, एंड he has equalized himself with the level of the writer. He was developing into a personality, aur jo ek chhota sa ek tuch ek keeda tha wo ab writer ke liye ek personality ke taur par, ek vyaktitva ke taur par use dikhai de raha tha. An intelligence that challenged the position of this compartment with me in equal terms. एक ऐसी पर्सनालिटी जिसने उस डिब्बे में, उस कंपार्टमेंट में राइटर से अपने बराबर के अधिकार का दावा पेश कर दिया। आई फेल्ट माई वार्मिंग टुवर्ड्स हिम एंड द सेंस ऑफ सुपीरियोरिटी फेडिंग। नाउ द राइटर begin to feel that he was not superior to that mosquito. जो sense of superiority है, जो गुरूर है, बड़े होने का अभिमान है, मनुष्य होने का, वो खत्म हो गया। How could I feel superior to a creature? Writer says, how could he feel himself superior to that mosquito who has defeated him? जिसने हरा दिया थोड़ी देर पहले, उससे बड़ा अपने आप कैसे मान सकता है? हु वॉज सो मैनिफेस्टली माई मास्टर इन द ओनली कॉम्पिटिशन, एक ही कॉम्पिटिशन हुआ दोनों में अभी तक, जिसमें इन विच वी हैड एवर एंगेज्ड एंड ही वॉज द विनर। वाई नॉट बी मैग्निस अगेन? तो एक बड़ा अच्छा तरीका है कि उदार बन जाए। मैग्निमिटी एंड मर्सी वेयर द नॉबलेस्ट एट्रीब्यूट्स ऑफ मैन। उदारता और दया
मनुष्य के सबसे बड़े गुण हैं। इन द एक्सरसाइज ऑफ दीज हाई क्वालिटीज आई कुड रिकवर माई प्रेस्टीज। इन ऊंचे गुणों का हम प्रदर्शन करके अपने रिस्पेक्ट को, अपने प्रेस्टीज को दोबारा वापस पा सकते हैं। जैसे हम तो कोई छोटी गलती या बड़ी गलती भी हो जाए तो इसका मतलब नहीं लाइफ एंड्स देयर, जिंदगी वह खत्म नहीं है। वी विल गेट मोर अपॉर्चुनिटीज लेटर ऑन टू रिस्टोर आवर रिस्पेक्ट एंड इन दिस वे वी कैन शो आवर कैरेक्टर brighter and better than the earlier one. At present, I was a ridiculous figure. अभी तो राइटर की हालत एक मजाक की थी, हास्यास्पद थी, a thing for laughter and derision, एक मजाक बन चुका था उसका। By being merciful, I could reassert the moral dignity of a man. Being merciful, even he can claim himself at least a man, कम से कम एक साधारण आदमी बनकर तो वो दिखाए, and go back to my corner with honor, और बड़े सम्मान के साथ अपनी जगह पर पहुंच गया। I withdraw the sentence of death, और जो सजाए मौत का जो डिसीजन एज ए जज दिया था कुछ देर पहले उसने वो वापस ले लिया। I said returning to my seat, I cannot kill you but I can reprieve you, I do. कि हमें किसी ने हक नहीं दिया है, एक बहुत बड़ा एक मॉरल भी है इसमें, एक फिलॉसफी है। Nobody gives us the right to kill any creature. The same thing is there in the lesson, which is the essence of the lesson. I personally feel so. कि जब मुझे तुम्हें मारने का हक नहीं है तो मैं तुम्हें जीवन दान तो दे सकता हूँ और मैं ऐसा ही करूँगा। I took up my paper and came and sat on it. I took up my paper and he came and sat on it. मैंने अपना पेपर लिया और वो मॉस्किटो आकर वापस बैठ गया। Foolish fellow, कितना बेवकूफ है ना, राइटर को ऐसा लग रहा है। यहाँ पर मुझे फिर ऐसा लगता है कि बहुत अच्छा एक थॉट है यहाँ पर कि जैसे ही हम एनिमल्स या बर्ड्स के लिए अपना प्रेम और दया शो करेंगे, दे डू द सेम। इफ वी लव देम, दे विल हैव टू लव अस। इफ वी ट्राई टू हर्ट देम, दे विल बी अफ्रेड ऑफ इट। आई सेड यू हैव डिलीवर्ड योरसेल्फ इनटू माय हैंड्स। मैंने कहा ये तुमने क्या किया, खुद को अपने आप को मेरे हाथों में सौंप दिया। आई हैव बट टू गिव दिस रिस्पेक्टेबल वीकली ऑर्गन ऑफ ओपिनियन आई स्मैक ऑन बोथ द कवर्स एंड यू आर अ कॉर्प्स। राइटर के हाथ में जो पेपर उसमें आर्टिकल्स हैं लिखे हुए, वो राइटर कहता अगर मैं चाहूँ तो तुम्हें इस बीच में भी दबा के मार सकता हूँ, यू विल बी अ कॉर्प्स। Neatly sandwiched between an article and peace straps and another on the modesty of Mr. Hughes. ये दो आर्टिकल हैं पेपर में, उसके बीच में मैं चाहूँ तो मैं दबा सकता हूँ, but I shall not do it. But अब मैं ऐसा करूँगा नहीं। I have reprieved you, मैंने तुम्हें जीवन दान दिया है, and I will satisfy you that when this large animal says a thing, he means it. यहाँ पर एक बहुत important philosophy फिर से है, आदमी का वचन। अभी हमने रामायण में देखा होगा आपने भी कि भगवान राम अपने पिता के वचनों की इलाज के लिए 14 वर्ष के वनवास पर चले गए। यहाँ भी ऐसा ही कुछ देखिए, जब हम कुछ कह देते हैं, when we have to say something, we need to follow it. अगर हमें कुछ कहना भी पड़ जाए कई बार परिस्थितियों वश, तो हमें उसका पालन भी करना ही चाहिए। I have, moreover, I no longer desire to kill you. और अब मुझे तुम्हें मारने की इच्छा भी नहीं है। Through knowing you better, I have come to feel, shall I say, a sort of affection for you. Writer यहाँ पर कह रहा है कि अब मुझे ऐसा लगने लगा है, because we have spent so much time in the compartment, in the company of each other, that
there is a sense of, you know, love and affection for the mosquito in the heart of the writer. I fancy that Saint Francis would have called you little brother. अगर यहाँ पर इंग्लिश के फादर ऑफ इंग्लिश ऐसे जिन्हें कहा गया है फ्रांसिस बेकन सर होते तो शायद तुम्हें अपना भाई कह देते. राइटर कह रहा है ये. आई कैन नॉट गो सो फार एज देन इन क्रिश्चियन चैरिटी एंड सिविलिटी बट अकॉर्डिंग टू यू नो क्रिश्चियन सिविलिटी आई रिकग्नाइज अ मोर डिस्टेंट रिलेशनशिप. मैं तुमसे एक अच्छा रिश्ता रखूँगा भाई ना सही. फॉर्चून हैज मेड अस फेलो ट्रेवलर्स ऑन द समर नाइट. लेकिन तुम्हें अपना एक सहयात्री जरूर मानूंगा. आई हैव इंटरेस्टेड यू एंड यू हैव एंटरटेन्ड मी. द राइटर टुक सम इंटरेस्ट इन द मॉस्किटो एंड द मॉस्किटो इक्वली एंटरटेन्ड द राइटर. द ऑब्लिगेशन म्यूचुअल एंड इट इज फाउंडेड ऑन द फंडामेंटल फैक्ट दैट वी आर फेलो मॉर्टल्स. फाइनली द राइटर केम टू रियलाइज दैट दे बोथ आर फेलो मॉर्टल्स. एटलीस्ट हम इस संसार के जीवित तत्व तो हैं तो कहीं ना कहीं हमारा आपस में एक संबंध है. द मिरेकल ऑफ लाइफ इज ऑवर्स इन कॉमन एंड इट्स मिस्ट्री टू. द मिस्ट्री ऑफ लाइफ द मिरेकल्स ऑफ लाइफ आर सेम फॉर इवन एनिमल्स बर्ड्स क्रीचर्स दिस वर्ल्ड दिस यूनिवर्स. आई सपोज यू डोंट नो एनीथिंग अबाउट योर जर्नी. द राइटर सेज that mosquito has no idea about its journey and I am not sure that I know much about mine. ab writer ko ye bhi kehna pada ki shayad mujhe bhi khud nahi pata ki humne kya kya kar liya is dauran. we are really when you come to think of it a good deal alike just apparitions that are and then are not coming out of the night into the lighted carriage fluttering about the lamp for a while and going out into the window into the night again perhaps. लेकिन हम ये जरूर कह सकते हैं राइटर कह रहा है दैट वी आर वेरी सेम वी बोथ हैव बीन द पार्ट ऑफ अ जर्नी. वी आर फेलो ट्रेवलर्स वी हैव स्पेंट सो मच टाइम विद ईच अदर एंड आफ्टर द जर्नी इज ओवर वी विल हैव टू गो टू अवर बेस. गोइंग ऑन टू नाइट सर सेड अ वॉइस एट द विंडो. अचानक अगले स्टेशन पर बाहर से एक आवाज आई. It was a friendly porter giving me a hint that this was my station. ये मेरा एक जान पहचान का मिलने वाला एक कुली था जिसने मुझे हिंट दिया कि this was my station. I thanked him and said I must have been dozing. I told him that I have slept for a while. मैंने कहा नींद आ गई थी कुछ देर के लिए. And seizing my hat and stick, अपना हैट और अपनी स्टिक को मैंने लिया. I went out into the cool summer night. उस गर्मी की सर्द हल्की हल्की ठंडी रात में मैं बाहर गया. एज आई क्लोज द डोर ऑफ द कंपार्टमेंट जैसे ही मैंने कंपार्टमेंट बंद किया आई सॉ माई फेलो ट्रेवलर फ्लटरिंग राउंड द लैम्प. मैंने देखा कि मेरा सहयात्री मेरा फेलो ट्रेवलर मॉस्किटो लैम्प पर फड़फड़ा रहा था और इस तरह से वो यात्रा हमारी